हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आज है मेरे पास विक्स वेपरब। इसका उपयोग आप सर्दी के सिम्टम्स को ख़त्म करने के लिए उपयोग कर सकते हैं। ये 10 ml का है और इसकी जो एमआरपी है वो समथिंग अराउंड 42 रुपीज़ एमआरपी है। 40 रुपीज़ में भी आपको ये मिल सकता है। तो इसका उपयोग आप सर्दी के लक्षणों को दूर करने के लिए कर सकते हैं और ये आपके पास सर्दी के मौसम में तो होना ही चाहिए। इससे आप अपनी तबीयत को ठीक कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।